नमस्कार दोस्तों, देखिए नंबर सिस्टम का ये सवाल। किसी टाइपराइटर मशीन को 121 से 1346 तक की संख्याओं को लिखने के लिए कितनी बार दबाना पड़ेगा दोस्तों, यही हमको निकालना है। देखिए कैसे। किसी टाइपराइटर मशीन को दोस्तों 121, 122, 123 ऐसे ही करते करते 1346 तक की संख्याओं को लिखने के लिए कितनी बार दबाना पड़ेगा। तो ये सवाल किस पर आधारित है दोस्तों कि 121 से 1346 तक में टोटल कितने डिजिट्स हैं। 121 से 1346 तक में टोटल कितने डिजिट्स हैं, उसी पर यह सवाल आधारित है दोस्तों। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ऐसे करते करते कितने डिजिट्स हैं 121 से 1346 तक में। तो ये कैसे हम निकालेंगे दोस्तों। पहले हम निकालेंगे कि 1 से 120 तक में कितने डिजिट्स हैं, फिर निकालेंगे कि 1 से 1346 तक में कितने डिजिट्स हैं, फिर जो यहाँ पर आएगा दोस्तों 1 से 1346 तक में, उसमें से 1 से 120 तक में जो आया होगा डिजिट उसको घटा देंगे। तो हमारा निकल जाएगा क्या कि 121 से 1346 तक में कितने डिजिट्स हैं। उसी से हमारा निकल जाएगा कि किसी टाइपराइटर मशीन को 121 से 1346 तक की संख्याओं को लिखने के लिए कितनी बार दबाना पड़ेगा। तो देखिए हम निकालते हैं दोस्तों। पहले हम निकालते हैं कि 1 से 120 तक में कितने डिजिट्स हैं। तो दोस्तों हम आपको अपने पिछले वीडियो में बताए थे कि 1 से 99 तक में कितने डिजिट्स होते हैं, 189 डिजिट्स। ठीक है। अब क्या बचा 100 से 120 तक में। तो 100 से 120 तक में कितने नंबर हैं दोस्तों, 21 नंबर हैं। देखिए कैसे। 1 से 120 तक में टोटली 120 नंबर है ना दोस्तों। और 120 में से 99, 1 से 99 तक में 99 हम यहाँ पर ले लिए। तो 120 में से 99 घटाएंगे तो क्या बचेगा दोस्तों, 21। यानी कि 100 से 120 तक में 21 नंबर हैं और 100 से 120 तक के हर एक नंबर में दोस्तों 3 3 डिजिट है, तो इसलिए गुणा 3 डिजिट्स। तो बराबर क्या हुआ, 21 3 63 डिजिट्स। तो देखिए दोस्तों अब टोटली 1 से 120 तक में टोटली कितने डिजिट्स निकले, 189 प्लस 63 कितना हो जाएगा, 252 डिजिट्स। ठीक है। 1 से 120 तक में टोटली 252 डिजिट्स हैं। अब हम क्या निकालेंगे दोस्तों कि 1 से 1346 तक में कितने डिजिट्स हैं। तो देखिए दोस्तों हम आपको बताए थे कि 1 से 999 तक में कितने डिजिट्स होते हैं, 2889 डिजिट्स। ठीक है। अब क्या बचा दोस्तों, अब बचा 1000 से 1346 तक में कितने डिजिट्स होंगे, यही अब हमको निकालना बचा। तो कैसे निकालेंगे दोस्तों, देखिए 1 से 1346 तक में टोटली 1346 नंबर होंगे, जिसमें 1 से 999 में कितने नंबर हैं, 999। तो 1346 में से 999 घटाएंगे दोस्तों तो कितना बचेगा, 347। यानी कि 1000 से 1346 तक में कितने नंबर हैं दोस्तों, 347। ठीक है। और 1000 से 1346 तक की हर एक संख्याओं में कितने डिजिट्स होते हैं दोस्तों, 4। देखिए 1 2 3 4। तो 347 गुणे 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, टोटली दोस्तों 1388 डिजिट्स हो जाएगा। 1388 डिजिट्स हो जाएगा कहाँ से कहाँ तक, 1000 से 1346 तक में। तो टोटली दोस्तों 1 से 1346 तक में कितने डिजिट्स हो जाएंगे, देखिए 2889 और 1388 को हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, टोटली दोस्तों 1 से 1346 तक में 4277 डिजिट्स हमारा आ गया। ठीक है। तो 1 से 1346 तक में 4277 डिजिट्स आ गया। अब देखिए दोस्तों
दोस्तों देखिए 1 से 1346 तक में 4277 डिजिट, 1 से 120 तक में 252 डिजिट। तो 4277 में से दोस्तों हम 252 घटा रहे हैं तो कितना बचेगा दोस्तों? 4025। यानी कि दोस्तों देखिए 121 से 1346 तक में कितने डिजिट्स हैं? 4025 डिजिट्स। ठीक है, तो यही हमारा आंसर है कि किसी टाइपराइटर को 121 से 1346 तक की संख्याओं को लिखने के लिए कितनी बार दबाना पड़ेगा दोस्तों? 4025 बार। यही हमारा आंसर है। तो इस सवाल में आपको कहीं भी कुछ दिक्कत हुआ होगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा, और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।